तो ये डायग्राम गलत है, क्या बना दिया आपने? ये जो सर कॉन्वेक्स लेंस है, लाइट को आना चाहिए था, कन्वर्ज करना चाहिए था, वो तो डेविएट कर गया, यहाँ उल्टा हो रहा है। ये कॉन्केव है, इसमें लाइट को डेविएट करना है तो कन्वर्ज करा दिए। तो बता दो दोनों डायग्राम सही है। मैं आपको ये कॉन्सेप्ट दे रहा हूं कि लेंस तो होगा कॉन्वेक्स लेकिन वो बिहेव करता है कॉन्केव की तरह, और लेंस है कॉन्केव लेकिन बिहेव कर रहा है कॉन्वेक्स की तरह। वो कैसे पॉसिबिलिटी, कब पॉसिबिलिटी है? लाइट जहां से आ रहा है उसका इंडेक्स आपके लेंस से इंडेक्स से अधिक हो जाए। यहां पे जहां से लाइट आ रहा है उसको ऐसे ले लीजिए, ये बड़ा है किस इंडेक्स से? लेंस के इंडेक्स से। तब ये पॉसिबिलिटी बन जाएगी लेंस अपना नेचर, जो अपना नेचर ही वो बदल देगा, वो होगा कॉन्वेक्स लेकिन बिहेव करे कॉन्केव की तरह। यहां भी वही है, लाइट जहां से आ रहा है उसका इंडेक्स आपके लेंस से क्या हो जाएगा? अधिक हो जाएगा, तो अपना नेचर चेंज कर देगा।